ये लोग खाली देखो आप सर इकडे बघ नहीं फोटो हो गया है चलने का है मैं शूटिंग ले रहा हूँ भाई चिन्मय अभी गाड़ी चला रहा है देखो काम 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 ये देखिए सबसे ऊपर का लेफ्ट साइड देखिए अनबिलीवेबल कश्मीर में विजिट करते रहिए बहुत अच्छे लोग हैं दे गाइड यू प्रॉपरली भैया उसको आने का ना उसका शूटिंग चालू है भाई चिन्मय का शूटिंग चलो सर जी हाँ हमारा ट्रिप पॉइंट है ड्राइवर लोग क्या बोल रहे हैं मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग ठीक है कैसे हैं आप सर एक्सीलेंट हाँ एक्सीलेंट कैसा रहा आपका ये ट्रिप द बेस्ट ट्रिप एकदम परफेक्ट हुआ है ऐसे ही अच्छा अच्छा कश्मीर का क्या बोलेंगे आप कश्मीर के बारे में 6 दिन कश्मीर में रहे अच्छा स्टार्टिंग तो आपसे ही हुआ आपके बिल्कुल। साथ पहला कांटेक्ट हुआ था बिल्कुल बट 6 दिन में जो मज़ा आया जी डेफिनेटली मैं बोलूँगा डू विजिट द कश्मीर बहुत सेफ्टी है जी बहुत ही अच्छा है जी जी यहाँ पे कोई किसी के साथ झगड़ा नहीं करता है कोई किसी के साथ कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है जी जस्ट आप अपना चिल करो एंजॉय करो ठीक कहाँ से- कहाँ घूमे आप सर मैडम बताइए कहाँ कहाँ घूमे पहलगाम गए आप पहलगाम गुलमर्ग पहलगाम गए हाँ हाँ। उधर से सोनमर्ग गए गुलमर्ग गए और यहाँ का लोकल साइट सीइंग सब देखा लेकिन सच में यहाँ पे आने के बाद बोलते हैं ना कि पृथ्वी का जो स्वर्ग है वो कश्मीर है यहाँ पे आने के बाद पता चला अच्छा, और यहाँ के लोग भी बहुत हेल्पिंग नेचर वाले हैं ठीक हमें किसी बात का यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम नहीं आया और ये जो ओनर है ये तो बहुत ही अच्छा है पहले दिन से आज तक उन्होंने हमें बहुत हर इसमें हेल्प की धन्यवाद ठीक है थैंक यू